पटना जू। तो पटना जू के अभी हम लोग बाहर हैं और इस साइड में आपको कुछ नज़ारा देखने के लिए मिल जाएगा कि यहाँ पे है क्या क्या। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे लगभग टाइगर वगैरह का सब फोटो है। क्या क्या आपको अंदर में देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पे लिखा बाघ यानी कि टाइगर। इसमें है कि नहीं, स्पेसिफिक कैरेक्टर क्या है, इसका विशेषता क्या है, यहाँ पे पूरा चीज़ लिखा हुआ है, आप ये देख सकते हैं। और व्यवस्था भी क्या है इस साइड में, पार्किंग व्यवस्था के लिए भी दिखाई देगा आपको। पार्किंग व्यवस्था में क्या क्या सूचना है वो सारी चीज़ें हैं। और पटना जू के बाहर में देख सकते हैं आज संडे है और संडे के दिन में आज कितना ज़्यादा भीड़ है। यहाँ अंदर में घुसने के लिए देख सकते हैं कितना लंबा लाइन है। और आज संडे है तो संडे स्पेशल में लगभग सभी आते हैं और ये जो है अंदर घुसने का ही लाइन है। और यहाँ टिकट की अगर बात करें तो एडल्ट का 30 रुपया है और चाइल्ड का 10 रुपया है। और ये जो लंबी लाइन देख रहे हैं आप, ये लंबी लाइन सिर्फ अंदर घुसने का है। टिकट काउंटर आगे है वहाँ पे, एक बार कैमरामैन से रिक्वेस्ट करेंगे टिकट काउंटर दिखा दें, अंदर में है। और पटना जू का आगे का सीन आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का है। आगे का सीन बहुत ही अच्छे खासे है। और अगर आप पटना जू आते हैं तो इस साइड में आपको यानी कि फास्ट फूड और आइसक्रीम वगैरह का ठेला जो है आपको देखने के लिए मिलेगा इस साइड में। तुम लाइन में लगे, मैं आ रहा हूँ। और आज जो है यहाँ पे देख सकते हैं फास्ट फूड वगैरह का कुछ स्टॉल लगा हुआ है। और अगर आप यहाँ पे आते हैं तो पार्किंग का भी सुविधा है, यानी कि 4 व्हीलर 2 व्हीलर या जो कुछ भी आप लेकर आते हैं तो इस चीज़ का भी सुविधा इस साइड में देख सकते हैं। और पार्किंग का सुविधा आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा इस साइड में। 4 व्हीलर 2 व्हीलर यानी कि जो भी लेकर आते हैं आप इस साइड में आप पार्किंग कर सकते हैं। और साथ ही साथ इस साइड में आपको एक चाट कॉर्नर मिल जाएगा और यहाँ पे फास्ट फूड भी मिल जाएगा। और ये जो देख रहे हैं यही है पार्किंग। यहाँ पे जो है कुछ लेडीज़ का कुछ सामान देखने के लिए मिल रहा है इस साइड में। ये जा रहा है खाली टिकट काउंटर। और अभी जो है खाली टिकट लेकर आ चुका है। आ जाओ आ जाओ। और मिल गया टिकट। तो ये टिकट 2 टिकट हैं इसके हाथों में। तो अभी जो है हम लोग जाने वाले हैं अंदर। गाइस अभी जो है हम लोग फाइनली पहुंच चुके हैं पटना के जू। और में आपको जो है कुछ पौधशाला यानी कि कुछ नर्सरी देखने के लिए मिल जाएगा। और प्यारा प्यारा नर्सरी है इस साइड में। जैसे कि यहाँ पे पूरा राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस का नर्सरी लगा हुआ है। और इस साइड में आप नर्सरी का मज़ा ले सकते हैं इस साइड में। तो अभी जो है ये जर्नी स्टार्ट हुआ है और हम लोग चलिए आगे का जर्नी दिखाते हैं। बहुत मिल जाएगा, तो मिल जाएगा।